एक छोटे से गांव में आरव नाम का लड़का रहता था। दिन रात मेहनत करता, पर जिंदगी में कुछ भी सही नहीं हो रहा था। कभी नौकरी नहीं मिली, कभी लोगों ने हंसकर कहा, तेरे बस की बात नहीं है आरव, तू कुछ नहीं कर पाएगा। धीरे धीरे आरव टूटने लगा। उसकी आंखों में सपने थे, पर दिल में डर भर गया था। हर दिन वही सोच, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। एक दिन आरव अपने गांव के पुराने मंदिर के पास बैठा था। वहीं एक बुजुर्ग व्यक्ति आए, सफेद दाढ़ी, शांत चेहरा और आंखों में गहराई। उन्होंने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या हुआ बेटा, चेहरे पर इतना बोझ क्यों है। आरव बोला, मेरी जिंदगी में कुछ भी अच्छा नहीं होता बाबा, कितनी कोशिशें की लेकिन नसीब ही खराब है। बुजुर्ग हंसे और बोले, बेटा जिंदगी खराब नहीं होती, सोच खराब होती है। आरव हैरान रह गया। बुजुर्ग बोले, देखो बेटा, अगर तुम मिट्टी में बीज डालो और कहो ये तो सड़ी मिट्टी है, कुछ नहीं उगेगा, को बीज कभी नहीं उगेगा। लेकिन अगर वही मिट्टी को तुम उपजाऊ मानो, पानी दो, धूप दो, तो वही मिट्टी चमत्कार करती है। आरव सुनता रहा, यानी जब तक सोच नहीं बदलेगी, नतीजे नहीं बदलेंगे। बुजुर्ग ने आखिरी बात कही, अगर तुम अपनी जिंदगी में नहीं हो सकता की जगह क्यों नहीं हो सकता कहना शुरू कर दो, तो जिंदगी खुद तुम्हारे साथ चल पड़ेगी। उस दिन के बाद आरव की सोच बदलने लगी। जहां पहले वो असफलता देखता था, अब वो सीख देखने लगा। जहां पहले मैं नहीं कर सकता कहता था, अब मुझे करना ही है बोलने लगा। हर सुबह शीशे में खुद को देखकर कहता, तू कर सकता है, तेरी जिंदगी तेरे हाथ में है। धीरे धीरे उसने छोटे छोटे कामों में सुधार करना शुरू किया। लोगों की बातों पर ध्यान देना छोड़ दिया। हर गलती को एक्सपीरियंस मान लिया। वही आरव जिसने कभी खुद पर भरोसा खो दिया था, अब गांव के बच्चों को सिखा रहा था, हार मानना नहीं, सोच बदलनी है। वो अब एक छोटा सा मोटिवेशनल स्पीकर बन गया था। लोग उसके पास आते, अपनी परेशानी बताते और वो मुस्कुरा कर कहता, तुम्हारी हालत नहीं, तुम्हारी सोच तुम्हें रोक रही है। जिंदगी में हालात सबके मुश्किल होते हैं, लेकिन फर्क सिर्फ नजरिया बनाता है। एक इंसान सोचता है ये मुश्किल है, दूसरा सोचता है ये मौका है। आरव की तरह अगर तुम भी अपनी सोच बदल लोगे तो यकीन मानो जिंदगी खुद बदल जाएगी। सोच वही रखो जो तुम्हें आगे बढ़ाए, क्योंकि जिस दिन सोच बदल गई उसी दिन तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी।